ये जल नीति हो रही है। गुनगुना पानी लेके उसमें सेंधा नमक डाल के एक नाक में जो लोटे की जो नली होती है उसको लगा देते हैं, दूसरी नाक से पानी निकलने लगता है। मुंह को खुला रखते हैं, सांस मुंह से ही लेनी होती है। गुनगुना पानी, ज़्यादा गर्म भी नहीं हो और ठंडा भी नहीं हो। जिनको साइनस की प्रॉब्लम है, गले में प्रॉब्लम है, इन्फेक्शन है किसी भी तरह का, और एलर्जी की समस्या, छींकें आती हैं, अनिद्रा की समस्या है, नाक से पानी बहता है, उनके लिए बहुत अच्छा ट्रीटमेंट है ये हठयोग का। षटकर्म के अंतर्गत आने वाली क्रियाओं में से जल नीति का अभ्यास किया जा रहा है। ये दूसरी नासिका से, पहले एक नाक से किया था, अब दूसरी नाक से हो रहा है। दोनों नाक से करना है। नली को एक नाक में लगाएंगे, दूसरी नाक से पानी निकलने लगता है। सिर को हल्का झुका देते हैं इसमें। गुनगुना पानी सेंधा नमक वाला। यूँ तो जब ट्रीटमेंट सेंटर पर या नेचुरोपैथी सेंटर पर आते हैं तो अलग अलग तरह का पानी मिलता है, लेकिन घर पर यदि इसका अभ्यास किया जा रहा है तो केवल सेंधा नमक वाला पानी ले सकते हैं। वैसे तो ये क्रियाएं किसी योगाचार्य या अथवा नेचुरोपैथी सेंटर में जाके किसी की देख रेख में करनी चाहिए, क्योंकि कई बार जोखिम होने का भी डर रहता है। सिर में पानी चला जाता है तो सिर भारी हो जाता है, फिर सिर दर्द रहेगा पूरा दिन। उसको निकालने के लिए बता दूं मैं आपको, शशकासन होता है। शशकासन में बैठ के 5-7 मिनट और कपालभाति का अभ्यास करते हैं तो उससे जो सिर में जो पानी जाता है वो निकल आता है। ये जल नीति का अभ्यास। तो आप इसको सावधानी से और सजगता से करेंगे तो आपको जो मैंने बताया उन रोगों में पूर्ण रूप से लाभ हुआ।